सुप्रभाद बच्चो आज हम पाठ आठ तितली और कली कविता का फिर से रिविजन करेंगे तो चलो बच्चो शुरू हो जाएए मेरे साथ कावे का पाठ करने के लिए हरी डाल पर लगी हुई थी नन्नी सुन्दर एक कली हरी डाल पर लगी हुई थी नन्नी सुन्दर एक कली तितली उससे आकर बोली तुम लगती हो बड़ी बली अब जागो तुम आखे खोलो और हमारे संखेलो अब जागो तुम आखे खोलो और हमारे संखेलो फैले सुन्दर माक तुमारी मेह के सारी गली गली कली छिटक कर खिली रंगीली तुरंत खेल की सुनकर बात साथ हवा के लगी बागने तितली चूने चलिया काश साथ हवा के लगी बागने तितली चूने लगी आकाश तो बच्चो अब इस कविता का भावार समझते हैं हरी डाली पे सुन्दर से एक कली खिली भी थी तो तितली उसके पास जाकर बोली कि तुम मुझको बहुत अच्छी लगती हो अब तुम खिल जाओ जाओ आँखे खोलो और मेरे साथ खेलो तुम्हारे सुन्दर महक से चार और गली गली सारा महक रहा है कली उसकी तितली की बात सुनके खिल गई रंग बिरंगी कली फूल बनके खिल गई और हवा के साथ साथ भागने लगी तितली को छूने की कोशिश करने लगी तो बच्चो एक बर और इस कविता को मेरे साथ पढ़िए मावार तो आपको इस कविता का समझ में आई गया होगा हरी डाल पर लगी हुई थी नन्नी सुन्दर एक कली तितली उससे आकर बोली तुम लगती हो बड़ी भली हरी डाल पर लगी हुई थी नन्नी सुन्दर एक कली तितली उस से आकर बोली तुम लगती हो बड़ी बली अब जागो तुम आखे खोलो और हमारे संखे लो फैले सुन्दर महक तुमारी महके सारी गली गली कली छिटक कर खिली रंगी ली तुरंत खेल की सुनकर बात साथ हवा के लगी बागने तितली चूने चल उसे चली हरी डाल पर लगी वी थी ननी सुन्दर एक कली दन्यवाद बच्चो